कानपुर देहात के थाना मूसा नगर क्षेत्र के ग्राम चांदपुर में जूनियर विद्यालय के प्रांगण में ग्रामीणों द्वारा अवैध कब्जे करके जानवरों को बांधा जा रहा है। छात्रों के खेलने के लिए फील्ड को बनाया गया है। जूनियर विद्यालय के अध्यापकों द्वारा कई बार लिखित रूप से शिकायत करने के बाद भी अधिकारियों द्वारा नहीं किया गया समस्या का समाधान। एंटी भूमाफिया पोर्टल में 2 वर्ष पूर्व शिकायत दर्ज कराई गई थी, उसके बावजूद भी नहीं हुई कोई कार्रवाई। जूनियर विद्यालय के नाम से नामित जमीन को बेसिक शिक्षा अधिकारी भी नहीं छोड़ा पाए। कब्जा एक और, जहां सरकार द्वारा बच्चों को खेलने के लिए फील्ड की व्यवस्था आश्वासन दिया जा रहा है, वहीं पर ग्रामीणों द्वारा जूनियर विद्यालय के मैदान कुछ छात्रों को न खेलने के लिए उपलब्ध न होने पर हो रही स्वास्थ्य की समस्या जूनियर विद्यालय प्रधानाध्यापक श्री वेद प्रकाश यादव जी ने मीडिया को अवगत कराया है। सर क्या नाम है आपका? हमारा श्रीमान जी वेद प्रकाश यादव नाम है। अच्छा, इस जूनियर विद्यालय में किस पोस्ट पे हैं आप? हम इंचार्ज प्रधानाध्यापक के पद पर फरवरी 2013 से कार्यरत हैं। अच्छा, यहाँ जो छात्रों के खेलने का फील्ड है जो विद्यालय पे जी, तो बच्चों को छात्रों को फील्ड में खेलने के मैदान नहीं मिल पा रहा, आखिर क्या कारण है? ग्रामीणों द्वारा यहाँ जानवर बांध करके फील्ड को कब्जे में ले लिया गया है, इसका क्या है मतलब? इसकी आपकी बात जायज़ है। ये विवाद आज का नहीं है। विद्यालय स्थापना अप्रैल 99 से चल रही है जी, जिसकी जो है कई बार जिलाधिकारी ऑनलाइन पोर्टल और संबंधित शिक्षा अधिकारियों को अवगत कराया जा चुका है जी। विद्यालय की जमीन 2.25 बीघा है, जिसमें श्री शमशाद अहमद के द्वारा मकान बनवाने के कारण ग्रामीणों की ये मांग है कि पहले ये मकान हटवाया जाए तो हम अपने जानवर हटवा देंगे। संबंधित हमने अपने अधिकारियों को अवगत कराया कई बार है और उस पर कार्रवाई जारी है। सरकार द्वारा जो छात्रों को खेलने के लिए फील्ड वाले कराई जा रही है और आज के समय में छात्रों को जो है फील्ड नहीं मिल पा रही, अगर स्वास्थ्य कहीं ना कहीं इनका समस्या में है या नहीं? जी, समस्या तो अत्यंत गंभीर है स्वास्थ्य को देखते हुए, क्योंकि कई अभियान स्वास्थ्य को लेके चल रहे हैं। अब इसके पहले मीजल्स खसरा चला था। शौचालय साफ सफाई का तो हमारे प्रधानमंत्री महोदय द्वारा निरंतर स्वयं भी निगरानी और कार्रवाई चल रही है, लेकिन हमारे गांव में और पंचायत स्तर पे ये थोड़ा सा शर्मनाक बात है। ग्रामीण इस बात को समझने को तैयार ही नहीं है, तो उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं? ये बाउंड्री की समस्या सामने आई थी, इसका क्या है प्रोसीजर? अब बाउंड्री की समस्या आई थी तो उसका निदान हो गया है। PWD द्वारा नाप हो चुकी है और बाउंड्री अतिशीघ्र वो बनाने के लिए कह गए हैं। बाउंड्री बनने के बाद ही जो है आगे हर चीज़ें करी जा सकती है।